सब खैरियत से हैं और अपने घरों में खुश हैं। आज मैं आपको बहुत ज़रूरी चीज़ जो घर में हमारी बहुत इस्तेमाल होती है वो मैं आपको बताऊंगी, जो कि फ्रिज में हम चीज़ें रखते हैं और इसी से सारा दिन हमें वास्ता पड़ता रहता है इस फ्रिज से। और फ्रिज को जब हम साफ़ करेंगे तो फिर इंशाल्लाह आप देखिएगा कि फ़्रिज हमारी कितनी साफ़ हो जाएगी। और सफाई करने से आपको पता है कि कितना चीज़ बेहतर हो जाती है। अब ये देखिए बर्फ़ का पहाड़ जमा हुआ है निचले वाले हिस्से में। अब इसको उतारना है कुछ देर के लिए, लेकिन ये इतनी जल्दी नहीं उतरेगी। इसका भी तरीका है, वो भी मैं आपको बताऊंगी कि जल्दी जल्दी ये साफ़ हो जाएगा। मैंने आपको एक क्लीनर बनाना सिखाया था। आप एक बॉल लें, उसमें गर्म पानी डालें, गर्म पानी में आपने वो क्लीनर डाल देना है और साथ में इसमें सर्फ़ डाल देना है किसी भी ब्रांड का। और इसके बाद आपने एक चम्मच मीठा सोडा, एक चम्मच नमक वो भी साथ डाल देना है, क्योंकि मीठा सोडा जो है वो फ्रिज की पिलाहट को दूर करता है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप मीठे सोडे को भी इस्तेमाल किया करें। जिस जिस जगह पे पिलाहट होती है वो चीज़ साफ़ हो जाती है। अब ये देखें, मैं इसको सफाई करके आपको दिखा रही हूँ कि ये फ्रिज मैंने इसलिए गंदा रखा हुआ था कि मैंने आपको इस सफाई करके दिखाना था। महीने में आप 2 मरतबा फ्रिज को साफ़ कर लिया करें। और एक बात और, ये देखें फ्रिज पे उन्होंने लिखा हुआ है कि अगर कोई चीज़ फंस जाती है किसी पाइप में तो आपने कोई नोकदार चीज़ें इस्तेमाल नहीं करनी। उन्होंने साथ ही कुछ वो दिया हुआ स्क्रैपर वगैरह चीज़ें दी हुई हैं, उसी से आपने उसकी ब्लॉकेज को साफ़ करना है। अगर पाइप में कोई चीज़ फंसी हुई है, पानी फंस जाए कोई चीज़, तो आपने उसको आराम से निकाल लेना है। आपने कोई नोकदार छुरी और कोई चीज़ ऐसी इस्तेमाल नहीं करनी। जो फ्रिज में से स्क्रैपर दिया हुआ है वही आपने इस्तेमाल करना है। अब मैं आपको इसकी सफाई करना बता रही हूँ आपको। अब ये देखें जो बर्फ़ का पहाड़ पीछे जमा हुआ है ये इतनी जल्दी नहीं उतरेगा, लेकिन ये भी मैं उतार के आपको दिखाऊंगी कि आपने ये नमक लेना है और जितना नमक इस बर्फ़ पे डाल सकती हैं डाल दीजिए और आप इसको 15-20 मिनट तक रहने दें। अगर जल्दी उतर जाए तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन 15-20 मिनट तक आप नमक को ऊपर डाल दीजिए ताकि ये बर्फ़ को पिघला दे। और ये देखिए ये ऊपर वाला हिस्सा फ्रीज़र है, इसको भी हमने साफ़ करना है तो ये साफ़, लेकिन फिर भी हमें जो बर्फ़ जम चुकी है उसको साफ़ करना है। अब इस कैपर से मैंने बर्फ़ को उतारना शुरू किया है और इस पर मैंने नमक डाल दिया है। एक टिप मैं आपको बताऊंगी कि जब मैं इसको सफाई कर लेती हूँ फ्रीज़र को, इसके नीचे मैं जो कटोरे हमने रखने होते हैं बर्फ़ वाले या कोई चीज़, थोड़ा थोड़ा नमक डाल देती हूँ। जब मैं कटोरा उठाती हूँ तो बिल्कुल आसानी से उतर जाता है। फिर हम उसके ऊपर ये बर्फ़ वगैरह रखते हैं ताकि आसानी से ये बर्फ़ निकल आए। अब मैंने इसकी ट्रेवें ली हैं। बाज़ लोगों के पास ये ट्रेवें सलाखों वाली होती हैं और मेरे पास ये ट्रे है। इस तरह से इसको वही लिक्विड लगा के अच्छे से इसका झाग बना के साफ़ करके इसको धो के रख दें, फिर खुश्क करके इसको हम दोबारा अंदर लगा देंगे फ्रिज में। अब आप इसको अच्छे से साफ़ करते जाएं और आपकी जो शीटें हैं उनको भी आप साफ़ करके खुश्क कर दें। इसी तरीके से मैं इन तमाम ट्रेयों को साफ़ करूँगी और फिर इनको खुश्क कर दूँगी। और जिसमें वेजिटेबल वगैरह और फल रखते हैं वो भी ट्रे में मैं आपको साफ़ करके दिखा रही हूँ। अब मैं इनको अच्छे से खुश्क करूँगी, साफ़ करके इनको लगाऊँगी। अभी मैं फ्रीज़र की बर्फ़ उतार रही हूँ ताकि ये उतर जाए और फिर ये हमारा फ्रीज़र भी नीट एंड क्लीन हो जाए। ये देखें आहिस्ता आहिस्ता इसको भी हम उतार रहे हैं। बाज़ लोग पाइप के साथ इसको धोते हैं, डब्बों के साथ पानी डाल डाल के धोते हैं, इससे फ्रिज ख़राब हो जाता है। इसलिए कोशिश करें कि आप सिर्फ फोम को गीला करके वो लगाएं और उसके बाद खुश्क कपड़े के साथ इसको अच्छे से खुश्क कर लें। ये बहुत ज़बरदस्त टिप है। और ये देखें इसका रबड़, इसमें बैक्टीरियाज जमा हो जाते हैं। अगर आप काफ़ी अरसे बाद फ्रिज को साफ़ करें तो इसमें तो सिर्फ खाने की चीज़ें होती हैं। हमें अपनी सेहत का भी ख्याल करना पड़ता है कि हमारी सेहत बेहतर रहे, हम इसकी सफाई का ख्याल रखें। अब ये देखें इसकी अंडों वाली ट्रे और जो दूसरी ट्रे हैं वो भी मैंने ट्रे में साफ़ करके इसमें लगानी है और खुश्क करके। अब ये बर्फ़ का कटोरा मैंने नमक डाला है, आराम से निकल आया है। और अब इसकी सारी
फ्रीज़र की बर्फ़ निकालेंगे और इसको भी हम अच्छे से साफ़ करके आपको दिखाएंगे। फ्रीज़र में जब आप गोश्त रखते हैं तो आप किसी बर्तन में रखें, डोंगे में रखें, तो आपकी वो फ्रिज में बर्फ़ नहीं जमेगी, वो डोंगा नहीं जमेगा। जब हम गोश्त निकालते हैं तो फंसा हुआ होता है बर्फ़ में, इसलिए आसानी एक बर्तन ले लें। बर्तन के बीच में आपने अपने जो घर में आप गोश्त रखते हैं उसमें रख दीजिए, फिर आप आसानी से निकाल लेंगी और बर्फ़ में वो नहीं फंसेगा। अब मैंने आपको ये फ्रिज सारी नीचे से साफ़ करके दिखा दी है। आप ख़ुद भी अपनी फ्रिजों को साफ़ रखें और दूसरों से भी शेयर करें। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये देखिए, मैं खुश्क कपड़े के साथ साफ़ करके इसको फ्रिज को खुश्क कर दूंगी और मैं आपको दिखाऊंगी कि ये फ्रिज मैंने कितनी आसानी से उसी लिक्विड से जो मैंने कुछ घर बनाया था और थोड़ा सा मैंने 2-3 चीज़ें और ली हैं, और गर्म पानी यूज़ कीजिएगा, इसका जाग बहुत अच्छा बनेगा और सफाई भी इसकी बहुत शानदार होगी। अब मैं इसको दरवाज़े को साफ़ कर रही हूँ ताकि जब हम चीज़ें रखें तो ये खुश्क हो, ताकि इसमें कोई पानी वगैरह ना ठहरे। और ये देखें, ट्रे में भी साफ़ सुथरी खुश्क करके मैंने इसमें अब लगा देनी है। और ये वेजिटेबल का और फलों का डब्बा दोनों को साफ़ करके लगा दिया है, खुश्क करके लगा दिया है। अब ये कंप्लीट हो चुकी है। आप देख रहे हैं कि माशाल्लाह से कितनी ज़बरदस्त साफ़ सुथरी फ्रिज हो चुकी है। और इसको हर वक्त इसी तरीके से आप सफाई में रखें। और मैंने पहले भी बताया कि आप लोगों की सेहत का बहुत ही आपने ख्याल रखना है, घर वालों की सेहत का, ताकि आपकी चीज़ें साफ़ सुथरी होंगी, उसमें बैक्टीरियाज जरासीम नहीं होंगे, तो माशाल्लाह से हर चीज़ आपकी परफेक्ट रहेगी। अब मैं इसमें इन डब्बों में कुछ सब्ज़ी वो डाल दूंगी और जो फल थे निकाल के रखे हुए वो भी इसमें डाल दूंगी। अब दरवाज़े में जो पानी, जूस और बोतल वगैरह वो लगा दूंगी जो घर की ज़रूरत है, और सोया सॉस, चटनियाँ और उनकी बोतलें भी इसमें आपने लगा देनी है दरवाज़ों पे। अब ये देखें, सब्ज़ी मैंने एक डब्बे में डाल दी है और वेजिटेबल दूसरे डब्बे में डाल दिया है। अब जैम वगैरह, दूध, ये भी आप इन्हीं ट्रेयों में सेट कर दें। अंडे वगैरह, अब मेरे बच्चे चॉकलेट बहुत खाते हैं, इसलिए मैं उनके लिए चॉकलेट भी लगा देती हूँ। जब ज़रूरत पड़े तो वो निकाल लेते हैं और खा लेते हैं। और आपने भी ये तरीका इस्तेमाल करना है और मुझे कमेंट ज़रूर करना है। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर मुझे कमेंट कीजिएगा। और वैसे ही आपने घर को साफ़ सुथरा करके, फ्रिजों को साफ़ करके, अपनी सेहत का ख्याल करते हुए आपने इसको इस्तेमाल करना। और एक बात और कि अगर आप